नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल जॉय यूट्यूब चैनल को स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, आज आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा खुशखबरी है जो कि आसाम राइफल की तरफ से नया रिक्रूटमेंट निकल के आई है बहुत दिनों के बाद। दोस्तों रिक्रूटमेंट जो कि परमानेंट जॉब होने वाला है, इसमें 10th ITI डिप्लोमा पास आउट कैंडिडेट अप्लाई कर सकती है। कुछ एक्सपीरियंस नहीं, फ्रेशर्स कैंडिडेट को ही मांगा है। ओके दोस्तों, सैलरी देखो 35,000 से स्टार्ट होने वाला है। और इसमें कुछ मतलब कुछ रूल्स रेगुलेशन रखा, वो मैं बताऊंगा नोटिफिकेशन में। और इसमें और एक अच्छा बात है जो कि मेल और फीमेल कैंडिडेट को मांगा दोस्तों, यानी किसी मेल नहीं, ऑल मेल फीमेल कैंडिडेट को मांगा। तो इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन बात करेंगे। और बात करने के पहले जो जो हमारे चैनल विजिट कर रहे हो, सब्सक्राइब नहीं है क्या हो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिए हर एक गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए। चलो नोटिफिकेशन बात करते हैं क्या बात आया। तो देखो दोस्तों, ये है ऑफिशियली अपडेट जो कि जनरल आसाम राइफल की तरफ से निकल के आई है। ये है रिक्रूटमेंट ऑफिशियली वेबसाइट। और इसका जो लास्ट डेट रिसीट एप्लीकेशन का 22 जनवरी रखा गया दोस्तों। ओके, यानी कि ये ऑफलाइन फॉर्म है दोस्तों, ध्यान से देखना, ऑफलाइन फॉर्म है। अब देखो इसमें कौन ना कितना कितना करके पोस्ट है। देखो नेम ऑफ द जो पोस्ट है राइफल जीडी का। देखो जो जीडी में मेल एंड फीमेल कैंडिडेट को मांगा, वैकेंसी देखो 81 पोस्ट है। और देखो जो हविलदार जो कि क्लार्क का वैकेंसी, इसमें सिर्फ मेल कैंडिडेट और फीमेल, इसमें भी मेल और फीमेल के कैंडिडेट मांगा, सिर्फ 1 पोस्ट है। और जो वारंट ऑफिसर RM, इसमें मेल कैंडिडेट सिर्फ मांगा, 1 ही पोस्ट है। बाकी जो देखो राइफल आर्मावड़ा, राइफल NA, BVA, क्रैप, कुक, सफाईकारी, जितना भी पोस्ट है ना, इसमें 1-2 करके पोस्ट है। ठीक है, इसमें सारे मेल कैंडिडेट है। और बाकी जो 2 पोस्ट है हविलदार क्लार्क और राइफलमैन GD का, जो सिर्फ इसमें मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। टोटल जो पोस्ट है 95 पोस्ट रखा दोस्तों। अब इसमें देखो ध्यान से, इसका ही जो बात करने वाला था मैं अभी, कुछ रूल्स और रेगुलेशन बताया था ना पहले। ये देखो जो रूल्स था, जो एलिजिबिलिटी जो बताया ना, ओनली 1 डिपेंडेंट फैमिली मेम्बर जो कि आसाम राइफल में काम करते हैं ना, उसका फैमिली मेम्बर ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अदर्स कुछ मतलब दोस्तों नहीं अप्लाई कर सकते इसमें। ओके, यही है रूल्स रेगुलेशन रखा गया। और देखो अप्लाई कैसे करना पड़ेगा इसको। अप्लाई जो बात आती है, ऑफलाइन एप्लीकेशन आपको डालना पड़ेगा, जो कि सेल बटन कॉपी, एजुकेशन सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, टेक्निकल, ITI, जितने भी सर्टिफिकेट है जिस पोस्ट के लिए जो जो क्वालिफिकेशन रखा, सारे आपको अटैच करके भेजना पड़ेगा। और कहाँ पे भेजना पड़ेगा दोस्तों, देखो जो ये जो एड्रेस दिया ना, जो कि मेघालय इसका पिन कोड, इस एड्रेस पर भेजना पड़ेगा। ओके, अब देखो यहाँ पे कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड रखा, इसके लिए थोड़ा फिजिकल स्टैंडर्ड देख लो। जो फिजिकल स्टैंडर्ड रखा सिर्फ GD कैटेगरी के लिए फॉर ऑल ओवर इंडिया, यानी कि ऑल ओवर इंडिया के लिए इस जो रखा 170 मीटर हाइट, और फीमेल के लिए 157। और ये देखो रिलैक्सेशन जो हाइट का दिया ना, ये अदर स्टेट के लिए, ध्यान से देख लीजिएगा जो जो जिस स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, जिस स्टेट से। देखो यहाँ पे मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, जिस स्टेट से ना, अलग अलग हाइट रखा अलग अलग स्टेट के लिए। तो आप जिस स्टेट के बिलोंग कर रहे हो उस स्टेट से थोड़ा ध्यान के अप्लाई करना। ओके, अब देखो दूसरा जो पोस्ट है जो कि फिजिकल स्टैंडर्ड रखा, जो हविलदार क्लार्क का, इसमें भी मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं, 1 पोस्ट था। तो इसमें देखो जो कि मेल के लिए 165, फीमेल के लिए 155। ठीक है, और ये आधा स्टेट के लिए हाइट रखा गया। ओके, अब देखो तीसरा जो फिजिकल स्टैंडर्ड है, ये सारे बाकी जितना पोस्ट था और सारे पोस्ट के लिए, जो कुक था, सफाई कर्मचारी था, वाशरमैन था, जितने भी पोस्ट था उसके लिए हाइट में 170 रखा और नॉर्मल जो 80 रखा। मतलब इस सॉरी दोस्तों, ये सिर्फ हाइट रखा मेल कैंडिडेट के लिए 170 मीटर। अब देखो आधा स्टेट के लिए हाइट रखा 165। देख लेना थोड़ा जिस स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हो, सारा स्टेट नहीं बता रहा मैं। ओके, अब इधर फिजिकल कुछ एफिशिएंसी स्टेट रखा, जो कि देखो सिर्फ लद्दाख रीजन के लिखे रखा, सिर्फ मेल कैंडिडेट 1.6 किमी रन 6.30 मिनट में, और फीमेल कैंडिडेट के लिखा 800 मीटर दौड़ना पड़ेगा 4 मिनट में दोस्तों। ओके, अब उसके बाद देखो यहाँ पे रिटर्न टेस्ट लिया जाएगा, कुछ मेरिट बेसिस आपको सिलेक्शन नहीं होगा, रिटर्न टेस्ट लिया जाएगा। तो रिटर्न टेस्ट, उसके बाद ट्रेड स्किल टेस्ट होगा आपका टेक्निकल का बारे में, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसका मेडिकल एग्जाम होने के बाद एक सिलेक्शन किया जाएगा। अब देखो ये सारे होने के बाद आपको मेरिट लिस्ट किया जाएगा, जो कॉल फॉर ट्रेनिंग के लिए बुलाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, ट्रेड स्किल टेस्ट, मेडिकल एग्जाम सारे होने के बाद एक मेरिट लिस्ट जारी किएगा। उस मेरिट दौर पे आपको कॉल पे बुलाए, मतलब कॉल करके बुलाएगा ट्रेनिंग के लिए। ठीक है, कुछ नो TADA एडमिशन बिल, मतलब वहाँ पे सिलेक्शन का टाइम कुछ TADA कुछ भी दिया नहीं दिया जाएगा। ओके, अब थोड़ा देख लो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, किस स्टेट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा दोस्तों। ओके, देखो ट्रेड जो है जनरल ड्यूटी बोथ मेल एंड फीमेल, ठीक, जो कि राइफलमैन में जो कि 10th क्लास पास फॉर में रिकॉग्नाइज बोर्ड, यानी कि इसमें सिर्फ ओनली 10th पास, जो 10th पास आउट है वही अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज है 18 से 23 साल के अंदर। उसके बाद देखो क्लार्क, जो क्लार्क का वैकेंसी है बोथ मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। हविलदार, इसमें भी देखो 10+2 एग्जामिनेशन बोर्ड, मतलब यानी कि 10+2 मांगा। उसके बाद जो स्किल टेस्ट यहाँ पे मांगा ना दोस्तों, देखो जो कि इंग्लिश में 35 स्पीड होना जरूरी टाइपिंग में, और हिंदी में 30 पर मिनट में। यहाँ पे 18 से 25 साल एज मांगा दोस्तों। अब देखो रेडियो मैकेनिक यानी कि मेल कैंडिडेट के लिए, इसमें देखो इसमें डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देखो 10th पास बोर्ड फॉर में रिकॉग्नाइज,
और डिप्लोमा इन रेडियो एंड टेलीविजन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन और कंप्यूटर और इलेक्ट्रिकल, बहुत सारा इधर ब्रांच रखा डिप्लोमा को, ध्यान से देख लीजिएगा, बहुत सारा ब्रांच है। अब इस मतलब ब्रांच से डिप्लोमा करके रखा है तो इसके लिए एप्लीकेबल है। और 10 पास सिप यानी कि फ्रेशर्स कैंडिडेट, 18 से 25 साल मांगा है दोस्तों यहाँ पे एज। ओके, अब देखो इसके बाद कुछ टेस्ट नॉर्म्स रखा, देख लेना ध्यान से। अब ड्राफ्ट्समैन जो कि वार्ड ऑफिसर में 10+2 इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड से होना जरूरी, 10+2, और डिप्लोमा इन आर्किटेक्चरल असिस्टेंट से। ओके दोस्तों, आर्किटेक्चर से डिप्लोमा है तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और बाकी ट्रेड का नॉलेज चाहिए, वेट लिमिटेशन और डायमेंशन कैलकुलेटिंग, ये सारा जानना चाहिए, बेसिक जो है थोड़ा ध्यान से देख लेना। 18 से 25 साल रखा गया। और देखो आर्मर जो राइफल मैन में वैकेंसी, इसमें भी 10 क्लास पास फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज बोर्ड से मांगा। ट्रेड टेस्ट नॉर्मल जो मांगा बेसिक एप्टीट्यूड प्रैक्टिकल इन नेचर से, और बाय ट्रेड स्किल टेस्ट थोड़ा जानना चाहिए तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। 18 से 23 साल रखा। और नर्सिंग जो असिस्टेंट है राइफल मैन में, इस पर देखो 10 क्लास पास विद इंग्लिश मैथमेटिक्स। ध्यान से देखो दोस्तों, ये जो राइफल मैन ने रखा ना नर्सिंग असिस्टेंट, 10 क्लास पास होना जरूरी, इंग्लिश मैथमेटिक्स होना जरूरी। ओके, साइंस विद बायोलॉजी फ्रॉम रिकॉग्नाइज, इसमें बायोलॉजी भी होना जरूरी रिकॉग्नाइज बोर्ड से। ओके, तब 18 से 23 साल के अंदर एज रखा गया। और देखो बार बार जो मेल में है, मेल कैंडिडेट 10 क्लास पास रिकॉग्नाइज बोर्ड से, इसमें प्रैक्टिकल नॉलेज जो बार बार स्किल टेस्ट और नॉलेज ऑफ टूल कम्युनिकेबल, ये सारे आपको टेस्ट जाना चाहिए तब इसके लिए अप्लाई हो। 18 से 23 साल रखा गया इसमें। और जो क्रैप जो कि राइफल मैन में वैकेंसी 10 क्लास पास फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड से होना है दोस्तों, 10 क्लास पास। और यहाँ पे देखो हैविंग नॉलेज हैंडलिंग टूल काटिंग वुड्स, ये सारा जो टेस्ट जाना चाहिए। आज 10 पास यानी कि सर्टिफिकेट है तो अब एप्लीकेबल हो। 8 से 23 साल मांगा दोस्तों। ओके, तो दोस्तों अब देखो यहाँ पे जो आती है कुक का, कुक जो है 10 क्लास पास फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज बोर्ड, और इसमें आपको कुकिंग का बारे में जानना पड़ेगा। कुकिंग जो नॉलेज है उसको आपको फील्ड में नॉलेज है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। 18 से 23 साल एज मांगा दोस्तों। अब देखो जो वाशरमैन का पोस्ट है फॉर मेल कैंडिडेट के लिए 10 क्लास पास फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड से, और नॉलेज चाहिए वाशरमैन और नॉलेज फॉर डिफरेंट टाइप ऑफ फेब्रिकेशन से चाहिए। ओके, 18 से 30 साल रखा गया। और राइफल सफाई में जो 10 क्लास पास रिकॉग्नाइज बोर्ड और हैविंग नॉलेज सफाई से आपको नॉलेज चाहिए, बाथरूम क्लीनिंग, ये सारे क्लीन के बारे में जानना चाहिए। 18 से 23 साल रखा गया दोस्तों। ठीक है, यही है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। आप थोड़ा ध्यान से देख लेना। अब देखो पे स्केल की बात आती है तो पे स्केल पे कुछ बताया नहीं, तो यहाँ पे सिर्फ बताया अदर अलाउंस विल बी एस एडमिसेबल और आसाम राइफल, वो उसका पर्सनल बात है। तो मिनिमम आपको लगभग सोच लो 30,000 से सैलरी स्टार्ट होने वाला है अप्रॉक्सीमेटली। ठीक है, तो आप देखो यहाँ पे फॉर्म रखा गया है। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म ध्यान से देख लेना, प्रिंट आउट बार कर लेना वही साइज में, और सारे डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्ट करके इस एड्रेस में भेज देना दोस्तों। एड्रेस में पहले बता चुका हूँ, और एक दिखा देता हूँ एड्रेस को। जो इस एड्रेस रखा गया जो डायरेक्टर जनरल असम राइफल मेघालय, जो इस एड्रेस में आपको सेंड कर देना है दोस्तों। ठीक है, और लास्ट डेट जो रखा गया देखो 22 जनवरी 2023 का। ओके, तो चलो जरूर अप्लाई करना। इसमें 10th ITI पास यानी कि फ्रेशर्स कैंडिडेट को मांगा, और सारा कुछ नॉलेज चाहिए तो इसके लिए अप्लाई करने के लिए तो आपके पास नॉलेज है जरूर अप्लाई करना। और ये तो आसाम राइफल का तो वैकेंसी निकलते नहीं, इस बार निकल का है बहुत ही अच्छा। तो जो 10th पास का वैकेंसी है GD का, तो उसमें सारे मेल फीमेल कैंडिडेट जरूर अप्लाई करना है। ओके, तो चलो वीडियो को अगर अच्छा लगा एक लाइक कर देना, दोस्त को भी शेयर भी कर दीजिए, जैसे हर एक गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए। चलो मिलते हैं अगला वीडियो में, नमस्ते टाटा।